अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आप देख रहे हैं छोटू ऑटो इलेक्ट्रिशियन। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ मिनी पिजारो के बारे में। इसमें पावर पंप की लीकेज कैसे होती है, जब आप देख सकते हैं ये लीकेज कैसे इस तरीके से यहाँ से लीकेज होती है। अभी वीडियो के साथ रहेगा, मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें छोटी छोटी वजह से लीकेज हो जाती है। अगर आपने चेक करना है, इसको चेक करने का तरीका या पावर पंप की जो बोतल होती है बाहर से उधर देख सकते हैं पावर कम तो नहीं। अगर कम हो तो फिर इसमें लीकेज ज़रूर होती है, क्योंकि इसके पाइप्स होते हैं। जब भी आप देख सकते हैं एक पाइप इसका लीक था, इस वजह से इसमें लीकेज थी। और इंशाल्लाह अभी हम लीकेज क्लियर करके आपको ऑल डिटेल में इसमें दिखाएंगे इसमें किस तरीके से आप वर्किंग देख सकते हैं। इसमें ये हवा भी नहीं होनी चाहिए। और इसको चेक करने का तरीका कैसे आप देख सकते हैं, ये इसके पाइप जो है दोनों लीक हैं। इसको अभी हम खोलेंगे, खोलने के बाद इसको बेल्ट करवाने जाएंगे या चेंज करेंगे, जो कि ये मिलते भी नहीं है जी। आप मेरी वीडियो को लाइक किया करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा जी, जो मैं वीडियो बहुत मेहनत से बनाता हूँ। अभी हम वेल्डिंग कराने आए हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। एक बोतल है कितनी बोतल है कोई राजी बात सुनना। राजमंद्री लाई ना करे नुक्कर ते गड्डी लगी डग दे लाई बाद करवाना ना कर लियो कोई नहीं है आ जाएगा। पावर हेल पूरा करो जी उत्ते साहब बाहर आई साहब ओ साहब समुंदरी बाहर आयो, पावर हेल पूरा करो पहलो। आप चेक कर लो पूरा ओवर ना कर दो। दियो रे इस हो गए 750 हो गए।
718 ਉੱਤੇ ਵੀ ਥੱਲੇ ਆ ਗਏ। ਸਹੀ ਆ। ਵਧਾਇਓ ਨਾ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦਾ 700 ਤੇਰੇ ਹਨਾ ਆਂਦੇ 800 ਕੁਛ 875 ਆ ਵੱਧ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ